किसान भाइयों, महिंद्रा का ये ट्रैक्टर क्रीपर गियर के साथ में आया है। तो सबसे पहले आरपीएम खींच देते हैं। ये आप देखें, इसको हमने 2500 रेटेड आरपीएम में सेट कर दिया। यहाँ से हम इसको क्रीपर गियर पे जो है इंगेज कर रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हमने इसमें शटल लगा लिया और अब इसको 1 नंबर में लगा रहे हैं। ये फुल आरपीएम में आप इसकी स्पीड देख सकते हैं किसान भाइयों। 1 नंबर में इस ट्रैक्टर के 2500 रेटेड आरपीएम में क्रीपर गियर के साथ आप इसकी स्पीड देख पा रहे हैं। इसके साथ इस तरीके से आपको, यदि हम गियर की बात करें तो 15 फॉरवर्ड 15 रिवर्स गियर तो मिलेंगे ही, उसी के साथ साथ 5 फॉरवर्ड 5 रिवर्स क्रीपर गियर मिल जाएगा, यानी कि टोटल 40 गियर की स्पीड। तो इस तरीके से महिंद्रा ने इस ट्रैक्टर को नया